तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। तो मेरा नाम है दीप एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ पॉप साउंड। बहुत ही इजी साउंड है। तो बेसिकली दिस इज अ रिक्वेस्टेड वीडियो ऑफ इमॉर्टल भाई और उनको बिग बिग शाउट आउट। तो ये बोलते हैं कि ब्रो बोतल ओपनिंग कैप वाला साउंड आप बता दीजिए। तो जो हम बोतल खोलते हैं ना करके आवाज आती है, नॉर्मल बोतल में नहीं आती, दूसरी वाली बोतलों में आती है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए फिर फटाफट से ट्यूटोरियल को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो को लाइक जरूर करें। तो चलिए फिर वीडियो को फटाफट से स्टार्ट करते हैं। पहला वाला तो पॉप साउंड हम सिंपल वाला अभी सीखते हैं। देखें ये वाला, तो इसमें क्या करना पड़ता है आपको। नॉर्मली ये आपको आता ही होगा, ये आपको आता ही होगा। अब इसमें आप ध्यान देंगे कि आप अपने लिप्स को ज्यादा प्रेशर कर रहे हैं, यानी कि ये आपका लिप्स है, ये आपका लिप्स है, आप ऐसा रख रहे हैं, ज्यादा प्रेशर लगा रहे हैं। लेकिन फिर इसको जो पॉप साउंड कर रहे हैं उसमें बहुत ही कम प्रेशर आपको लगाना है। ऐसे अपने लिप्स को दोनों को क्लोज करना है, एक के ऊपर एक रखना है, यानी कि फिर आपको लिप्स को थोड़े से धक्के से मतलब बाहर को ऐसे छोड़ना है। बहुत कम आवाज आएगी, तो इसको बोलते हैं नॉर्मल पॉप। ठीक है, इतना आपको क्लियर हो गया होगा। अब हम आते हैं सेकंड पॉप, जो कि होता है हॉलो पॉप। ठीक है, ये जो नीचे को करते हैं ना, एडम्स एप्पल हम हॉलो में नीचे करते हैं। जैसे आपने हॉलो क्लॉप सीखा होगा, मेरे उसमें ट्यूटोरियल नहीं है लेकिन आने वाला है। ठीक है, तो उसमें क्या करते थे हम, ऐसे अंदर को एडम्स एप्पल को नीचे रखते थे। तो सेम ही बात इसमें भी करनी है, पॉप वाले में भी। ये तो नॉर्मल पॉप हो गया। अब सेकंड वाला पॉप होता है अपना हॉलो पॉप। इसमें हम अपने एडम्स एप्पल को नीचे करते हैं। बहुत ही सिंपल है, आपको देख के ही आ गया होगा। ठीक है, तो अब हम आते हैं अपने थर्ड पॉप में, जो कि बहुत ही ज्यादा आसान है, आप करते ही होगे यार, जुगाड़ पॉप। अब ना हाथ की उंगली अपने मुंह के अंदर डालनी है, फिर यहाँ से ओ का शेप बनाना है मुंह को। वो यहाँ से अचानक से अपनी उंगली को बाहर निकाल देना है यहाँ से, ऐसे प्रेशर लगा के। ठीक है दोस्तों, तो ये ही था ट्यूटोरियल। तो उम्मीद है कि आज का आपको शॉर्ट ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, और मेरे चैनल में नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाना और बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि जैसी मैं वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन के द्वारा मिल जाए। और फटाफट दोस्तों हमारे 1K कंप्लीट कर दो यार, बहुत ही ज़्यादा हम क्लोज हैं उसके। तो फिर हम बहुत ज़्यादा कुछ लाने वाले हैं अपने चैनल में। तो चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं फिर नेक्स्ट अमेजिंग वीडियो में। तब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।